الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear and respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear viewers, I am your host Jameel Rathore and you are watching your favorite program Iqra, in which we teach our viewers how to recite Holy Quran with proper pronunciation and accurate accent. And our today's program consists of 18th and 19th verse of Surah Ibrahim. So as usual, first we shall give you the recitation of these holy verses, and you are requested to listen to these verses according to the teaching of the Quran, in which Allah the Almighty says, وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. When Quran is recited, hear it properly, patiently, and be silent so that you may have mercy. So let us listen to these verses respectfully. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد صدق الله العظيم. Dear viewers, this is the second part of our program. Now we proceed with its word-by-word recitation, that is by splitting or breaking the verse into words, and you are requested to repeat with me. مَثَلُ الَّذِينَ مَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح كغماد اشتدت به الريح
नाज़रीन इकराम, यहाँ पर बिहर रीहु ये लफ्ज़ है और आप गौर से इसको देखें तो आप महसूस करेंगे कि हाँ के बाद अलिफ़ है, लाम है, लेकिन हम उन दोनों की साउंड को प्रोड्यूस नहीं करते, उन्हें प्रोनाउंस नहीं कर रहे, बल्कि उनको हस्फ कर रहे हैं और उसको साइलेंट कर रहे हैं। उसकी वजह यह है कि हाँ के बाद जो अगला हर्फ है वो अलिफ़ और लाम है, लेकिन उन पर कोई हरकत नहीं है और रा पर तशदीद है, तो हम तशदीद को पढ़ते हुए और दो हरूफ यानी अलिफ़ और लाम को साइलेंट करते हुए इस तरह पढ़ेंगे, बिहर रीहु फी यौमिन आसिफ। अगर वक्फ करेंगे, स्टॉप करेंगे तो हम पढ़ेंगे आसिफ, और अगर कंटिन्यू करेंगे तो उस सूरत में चूंकि हर्फ फा के नीचे दो जेर हैं और उससे अगला हर्फ लाम है, और ये कायदा है कि जहाँ पर स्टॉप किया जाता है और स्टॉप के आखिरी हर्फ पर दो ज़बर दो जेर दो पेश यानी तनबीन हो, तो अगले हर्फ से जब हम मिलाते हैं तो उसको हम तशदीद करके पढ़ा करते हैं। चुनाचे कंटिन्यूएशन की सूरत में हम पढ़ेंगे आसिफ़िल्ला यक़दिरूना, और अगर वक्फ करें सिंपली तो फिर आसिफ़ ला यक़दिरूना मिन्ना कसबू अला शय ذلك هو الضلال البعيد। यहाँ पर दाद है, दाद को हम मोटा करके पढ़ते हैं और इसको पढ़ने के लिए, इसको प्रोनाउंसिएशन करने के लिए हमारे जो मोलर और प्री मोलर टीथ है जिनको हम दाढ़ कहते हैं, उस दाढ़ पर जब जबान की करवट यानी लेटर पार्ट ऑफ द टंग जब हम लगाते हैं और ऊपर वाले मोलर और प्री मोलर के साथ लगाकर पढ़ते हैं तो फिर गौद का प्रोनाउंसिएशन हमें हासिल होता है। गौद हुवा ضلال البعيد ألم تغ أن الله خلق السماوات والأرض بالحق और अगर मिलाकर पढ़ें तो بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد. And now this is the third segment of our program in which we are showing these verses written in Arabic scripture as well as converted into the Roman script for those who are unfamiliar with Arabic alphabets. And this exercise is followed by Urdu and English translations also. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف. In Roman,
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف. ان لوگوں کی مثال جنہوں نے اپنے رب کا انکار کیا ایسی ہے کہ ان کے اعمال راک کا ڈھیر ہیں جسے تند ہوا تیزی سے اڑا لے گئی سخت آندھی کے دن. In English, a similitude of those who disbelieve in their Lord. Their works are as ashes, which the wind bloweth hard upon a stormy day. لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. In Roman, لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. نہ حاصل کریں گے ان اعمال سے جو انہوں نے کمائے تھے کوئی فائدہ, یہ اعمال کا اکارت جانا ہی بہت بڑی گمراہی ہے. In English, they have no control of aught that they have earned. That is the extreme failure. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد. In Roman, ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد. کیا تم نے ملاحظہ نہیں کیا کہ یقیناً اللہ تعالیٰ نے ہی پیدا کیا ہے آسمانوں اور زمین کو حق کے ساتھ, اگر وہ چاہے تو تم سب کو ہلاک کر دے اور لے آئے کوئی نئی مخلوق. In English, hast thou not seen that Allah hath created the heavens and the earth with truth? If He will, He can remove you and bring in some new creation. ناظرین کرام, ہمارے سبق کا آخری مرحلہ ہے اور اس مرحلے میں تلاوت کی گئی آیات جس کو آپ پروننسیشن کرنا سیکھا کرتے ہیں, اب آئیے اس کے مفاہیم و مطالب, اس کی ایکسپلینیشنز, اس میں کیا ٹیچنگ اور کیا نالج ہمیں دی جا رہی ہے, اس کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں. آیات غبانیہ سورہ ابراہیم کی 18 اور 19 ہے اور اس کے مضمون بھی گزشتہ سے پیوستہ ہے, پچھلی آیات سے ملتے ہیں. پچھلی آیات میں عذاب کی صورتحال کو بتایا گیا تھا اور اب یہاں پر یہ وجہ بتائی جا رہی ہے کہ ان کو عذاب کیوں دیا جائے گا.
पहले आज़ाब बताया गया कि वहाँ पर जहन्नमी जब जहन्नम में पहुँच जाएंगे तो उन्हें सख्त आज़ाब दिया जाएगा, उनके सामने पानी पेश किया जाएगा, और इसलिए पेश किया जाएगा कि वो पानी पानी पुकार रहे होंगे। और उसकी वजह यह है कि जब जहन्नम के दहकते हुए शोले होंगे, आग होगी, तो उस आग में उनका हलक सूख जाएगा, वो पानी की मतलाशी होंगे, पानी मांगेंगे, लेकिन जब उन्हें पानी दिया जाएगा तो वो पानी खून और पीप से भरा हुआ होगा, उस पानी को देखकर ही उन्हें मौत आएगी। और फिर मजबूरन तवान करहन उस पानी को पिएंगे, जब उनके चेहरों के करीब ले जाया जाएगा तो वो पानी इतना खोलता हुआ होगा, उसकी भाप इतनी ज़्यादा अजीम होगी, उसकी स्टीम इतनी एक्सट्रीम होगी कि जैसे ही वो करीब ले जाया जाएगा उनका चेहरा झुलस जाएगा, उनके सर की खाल गिर जाएगी, और जब वो उस पानी को पिएंगे तो उनकी अतड़ियाँ कट कर अपने पेट से बाहर आ जाएंगी, लेकिन उनको मौत हरगिज़ नहीं आएगी, फिर उन्हें ज़िंदा किया जाएगा। मतलब ये है कि यह आज़ाब एक कंटिन्यूएशन की सूरत हाल है, इसलिए कि जहन्नम में जो जहन्नम में पहुँच गए हैं तो फिर उसको मौत नहीं है, जन्नती जब जन्नत में पहुंच गए हैं उनको भी मौत नहीं है, जो जहन्नम में रहने वाले हैं वो अबदी जिंदगी है, इसी तरह उनको आजाब होता रहेगा, और जो जन्नत में पहुंच गए हैं इसी तरह उनको राहतें हमेशा हमेशा मिलती रहेंगी। और अब जहन्नम के लोगों के मुतालिक बताया जा रहा है कि इस वजह से उनको आजाब दिया जाएगा कि दुनिया में वो जो भी आमाल किया करते थे वो आमाल आगे नहीं पहुंचेंगे। क्यों नहीं पहुंचेंगे? उनके शिर्क की वजह से नहीं पहुंचेंगे। जिस तरह इस दुनिया में अगर हम कोई राख रख देते हैं और हवा आती है तो उस राख के अज्जा को मुंतशिर कर दिया करती है, बखेर दिया करती है, उसका कोई वजूद बाकी नहीं रहता, बेआई नहीं। इसी तरह जो काफर और मुशरिकीन यहाँ पर अल्लाह की वहदानियत को छोड़कर शिर्क करते रहेंगे तो आगे कुछ भी नहीं जाएगा, वो सारे के सारे अमाल राख की तरह उड़ते चले जाएंगे। और यहाँ पर जो सदक़ा, जो खैरात या जो भी कोई अच्छे काम किए, मरीज़ की इयादत करते हैं, पड़ोसियों के हकूक दे रहे हैं, वेलफेयर के काम कर रहे हैं, ये सारे के सारे अमाल उनके यहीं पर रह जाएंगे, कोई भी उनका अमल आगे की तरफ नहीं जाएगा, और उसकी वजह फ़कत उनका शिर्क हुआ करती है, कुफ्र हुआ करता है। और ये बता दिया गया कि मोमिनीन को सही मानों में जो जज़ा मिलेगी वो आखिरत में मिलेगी, लेकिन कुफ्फार को उनके नेक अमाल की जो जज़ा है वो इसी दुनिया में दे दी जाती है। चुनांचे एक तो कंसेप्ट ये है, दूसरा ये है कि मुशक्क़त जो इस दुनिया में वो करते हैं, अपने बुतों के सामने सजदा करते हैं, अपने बुतों की इबादत बजा लाते हैं और सोचते हैं कि हमने बहुत अच्छा काम कर दिया है, मुशक्क़त कर रहे हैं। हम देखते हैं कि लोग पूरी पूरी रात, पूरे पूरे दिन सख्त सर्दी के अंदर ठिठरते हुए किसी मखसूस दरिया के सामने जाकर उसके अंदर जाकर खड़े हो जाते हैं, पूरी रात ठिठरते हैं, नमूनिया से कितने लोग मर जाते हैं। लोग ये समझते हैं कि इस पानी में खड़ा होना ये हमारे लिए बाइस अज्र बन जाएगा, हरगिज़ नहीं। ये पानी में खड़ा होना कोई इस्लामी इबादत नहीं है, अल्लाह ने कहीं पर नहीं फरमाया। लिहाजा ऐसी इबादत में जो मुशक्क़त बजा लाते हैं ये सारी की सारी मुशक्क़त इसी दुनिया में रह जाएगी और उनको आखिरत में इसका कोई अजर नहीं मिलेगा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि हम चाहें तो तुम्हारी जगह दूसरी मखलूक ला सकते हैं, जिस तरह पिछली मखलूकात के साथ हमने किया, पिछली अकवाम को तबाह किया और नई कौम को हमने पैदा कर दिया। बेशक ज़मीन व आसमान हमने हक के साथ बनाए हैं, इंसानों को भी हक के साथ बनाए हैं, लिहाजा इस हक का तकाजा ये है कि अल्लाह की वहदानियत और किबरियाई का इजहार करना चाहिए। दुआ कीजिए अल्लाह तबारक व तआला हमें ज़िंदगी के हर लम्हे में अल्लाह की वहदानियत का परचम बुलंद करने की तौफीक अता फरमाए और शिर्क की जुल्मतों से गब्बे जुलजलाल हमें हजारों लाखों मील दूरी अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।